हैप्पी दिवाली पिया। पिया, क्या तुम आज मेरे साथ चलोगी? पुष्कर, मेरी तबीयत थोड़ी खराब है। आज दिवाली का शुभ दिन है पिया। ये त्योहार तुम्हें पुष्कर के साथ मनाना चाहिए। पिया बेटा, माने बिल्कुल ठीक कह रही है। आज दिवाली का दिन है, तुम्हें पुष्कर के घर जाना चाहिए। पिया जाओ ना, तुम्हें भी अच्छा लगेगा पुष्कर के साथ। पिया, तुम्हें दिवाली पुष्कर और उसके परिवार वालों के साथ बितानी चाहिए। सही कहा आपने मिस्टर वाले। आफ्टर ऑल पुष्कर मेरा पति है, एक वही तो है जिससे मेरी परवाह है। और एक पत्नी को अपनी दिवाली अपने पति के साथ मनानी चाहिए। मैं चाहूँ